नमस्कार दोस्तों, स्वास्थ्य शिक्षा .com के चैनल पर आपका स्वागत है। हम आशा करते हैं कि आप और आपके परिजन स्वस्थ होंगे। दोस्तों, वैसे खांसी एक सामान्य बीमारी है। आमतौर पर खांसी किसी को भी हो सकती है। जब भी मौसम बदलता है तो सबसे पहले सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमारे शरीर में दस्तक देती है। खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी, बलगम या कफ वाली खांसी। जैसे कि आजकल कोरोना काल चल रहा है, सूखी खांसी कोरोना संक्रमण के लक्षणों में से एक है। इन दिनों में अगर किसी को सूखी खांसी हो जाती है तो उसके और उसके प्रियजनों में कोरोना के डर की आशंका बढ़ जाती है। इसी चिंता को मद्देनज़र रखते हुए आज हम आपको सूखी खांसी को जड़ से दूर करने के 8 अचूक घरेलू उपाय बताएंगे। दोस्तों, इन उपायों का कोई भी दुष्परिणाम नहीं है। इन नुस्खों को आप घर के बड़े बुज़ुर्गों से लेकर छोटे बच्चों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सुरक्षित हैं। दोस्तों, हमारा आग्रह है कि कृपया इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला उपाय है शहद। सूखी खांसी में शहद रामबाण इलाज है। यह न सिर्फ गले की खराश को दूर करता है बल्कि गले के इन्फेक्शन को भी ठीक कर देता है। इसके लिए 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाएं और पिएं। रोज़ाना इस तरीके को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलेगा। शहद में पाए जाने वाले नेचुरल एंजाइम खांसी से राहत दिलाने में बहुत कारगर होते हैं। शहद की यह औषधीय गुण इसे खांसी के उपचार के लिए बहुत उपयोगी बनाते हैं। सूखी खांसी के उपचार के लिए 1 चम्मच शहद 3 बार लेने से सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है। अगला उपाय है गर्म पानी के गरारे। खांसी और उससे होने वाले गले की तकलीफ़ों से निजात पाने का सबसे पुराना और रामबाण नुस्खा है गर्म पानी के गरारे। सुबह और शाम 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर अच्छे से गरारे करने से गले में कष्ट देने वाले कीटाणुओं का नाश हो जाता है और गले को आराम मिलता है। अदरक और नमक। अदरक से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसके लिए अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह में अंदर जाने दें। 5 मिनट तक उसे मुंह में रखें, फिर कुल्ला कर लें। लहसुन में एक प्रकार का एंटीबैक्टीरियल पदार्थ रहता है जो गले के सभी कष्ट तुरंत गायब करने में मदद करता है। 1 कप पानी में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबाल लें। हल्का ठंडा होने पर इसमें शहद मिलाकर घूंट-घूंट पीने से सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है।
मुलट्ठी की चाय। मुलट्ठी की चाय पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए मुलट्ठी को पीस लें और उसको पानी में उबालें, और जब पानी आधा रह जाए तो इसको कप में छान लें और इसे घूट घूट पिएं। आप चाहें तो स्वाद के लिए इसमें 1 चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। इसे दिन में 2 बार पिएं, आपको बहुत आराम मिलेगा। हल्दी वाला दूध। हल्दी तो हमारी सबसे नज़दीकी साथी है। हमारी हर सब्जी में, हर खाने में हल्दी रौनक देती है। हल्दी में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। ये एंटीसेप्टिक का खजाना है। इसके सेवन से चेस्ट के इन्फेक्शन में बहुत आराम आता है और खांसी कम होती है और पूरी तरह ख़त्म हो जाती है। हल्दी वाला दूध पीने से आपको बहुत आराम मिलेगा। इसके लिए 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रोज़ाना पिएं। दोस्तों, अगला उपाय है तुलसी का काढ़ा। तुलसी एक बहुमूल्य हर्बल प्लांट है। कहा जाता है कि तुलसी खांसी, जुकाम और मौसमी बुखार आदि में बहुत उपयोगी होती है। 8 से 10 तुलसी के पत्तों को धोकर 1 गिलास पानी में तब तक उबालें जब तक पानी आधा न रह जाए। इसे कप में छान कर 1 चम्मच शहद मिलाकर घूट घूट पिएं। इससे गले को बहुत आराम मिलता है, सूखी खांसी का कष्ट दूर हो जाता है और ये भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, आखिरी उपाय है काली मिर्च और शहद। काली मिर्च और शहद के मिश्रण से सूखी खांसी दूर होती है। 4 से 5 काली मिर्च लें, उसको 1 चम्मच शहद में पीसकर मिला लें। इस मिश्रण को आप खा लें। आप इसे रोज़ाना 1 बार खा सकते हैं। कुछ ही दिनों में आपको इसका असर नज़र आएगा और सूखी खांसी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि हमारे द्वारा बताए गए उपाय आपके लिए कारगर सिद्ध होंगे और आपके प्रियजनों को सूखी खांसी ठीक करने में मदद करेंगे। कृपया इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।